वेलकम टू हेल्थ केयर एट होम। अगर आपको हिचकी आ रही है, लगातार आ रही है, रुक नहीं रही है, तो उस टाइम पे क्या करना है आपको? उससे बचने का एक बड़ा आसान सा तरीका है, अदरक को छीलें और उसके छोटे छोटे टुकड़े काट लें और उन टुकड़ों को मुंह में रखकर लगातार अगर आप चूसते रहें तो आपकी जो हिचकी आ रही है वो बंद हो जाएगी। तो है ना बड़ा आसान सा तरीका। तो आइंदा कभी भी हिचकी की प्रॉब्लम हो, लोग कहते हैं कि कोई याद कर रहा है, मतलब आइंदा कभी भी कोई याद कर रहा हो तो अदरक चूसें, याद करना बंद कर देगा। और बाकी हमारी तो यही कामना है कि आप स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें और हमसे मिलते रहें।